देखिए, जब एक पत्नी अपने पति से पूछती है कि पत्नी किसे कहते हैं, तो पति ने क्या जवाब दिया, देखिए आप इस वीडियो को लास्ट तक। अच्छा एक बात बताओ, कौन सी बात है? पत्नी किसे कहते हैं? मुंह में घुसा दो मेरे इसको। थोड़ा दूर रख के पूछ लो। पत्नी किसे कहते हैं? पत्नी पत्नी उसे कहते हैं जो बात तो मानती नहीं है, लेकिन बात का बुरा एक सेकंड में मान जाती है। बिल्कुल सही बोला भाई। आप कहाँ से ज्ञानी बाबा? सुंदर स्त्री को पत्नी अच्छा। कहते हैं, जो बहुत खूबसूरत होती है। और जो खूबसूरत नहीं होती वो पत्नी नहीं बनती किसी की।